अध्याय 6। हे परमेश्वर, पार ब्रह्म प्रभु परमेश्वर, देवता करें तेरी आराधना। दूर गगन की छाँव में होवे झिलमिल झिलमिल चांदना। हे परमेश्वर, इस भवसागर के किनारे किनारे दूर गगन की छाँव में तारों भरे आकाश तले मैं तो तुम्हारी ही याद में बेचैन हूँ और धरती की धूल गरद में विचरता रहता हूँ। खोई खोई आंखों के दीवे जलाए तुम्हें ही रात दिन पुकारता रहता हूँ। हे परमेश्वर, अनगिनत देवता हाथों में सितारे लिए रात दिन तेरी स्तुति करते और यहाँ से वहाँ विचरते फिरते हैं। हे परमेश्वर, तू उनके लिए अपने मार्ग को खोलता है जो विनम्र हुए शीश झुकाए प्रार्थना करते हुए तेरी तरफ को आते हैं। हे परमेश्वर, आकाश में बादल उमड़ते हैं और बिखर जाते हैं, ऐसे ही मेरे प्राणों में तेरी स्तुति के शब्द उमड़ते हैं और बिखर जाते हैं। हे परमेश्वर, जंगल बियाबान में पक्षी वृक्षों की टहनियों पर उतरते हैं और उड़ जाते हैं, ऐसे ही हे परमेश्वर तेरी स्तुति के शब्द और मंत्र हैं जो आकाश से मेरे प्राणों में उतरते हैं और कुछ काल ठहर कर पक्षियों की तरह उड़ जाते हैं। हे परमेश्वर, अंबर में सितारे उगते हैं और छिप जाते हैं, ऐसे ही तुम्हारी स्तुति के शब्द हैं जो मेरे हृदय के आकाश में सितारों की तरह उगते हैं, चमकते हैं और छुप जाते हैं। हे परमेश्वर, बियाबान जंगल में चलते चलते जैसे कोई यात्री कुछ देर के लिए किसी वृक्ष तले सस्ताने को रुकता है और फिर चल देता है, उसी प्रकार ये मेरी आत्मा है जो अनंत सितारों से सितारों तक विचरती फिरती है और मृत्युलोक में इस धरती पर कुछ देर के लिए शरीर रूपी वृक्ष तले उतरती है और चल देती है तुम्हारे ही मार्ग की तरफ। हे परमेश्वर, गेहूं के लहराते हरे खेतों को देखकर मुझे विचार आता है कि हमारी आत्माएं भी तो हे प्रभु गेहूं की बालियां ही हैं जिन्हें तू जन्म मरण की भूमि पर बोता है। लहराते और हरे भरे हुए देखता है, एक दिन किसान की तरह हाथ में मृत्यु की दांती लेकर काटने लगता है, दानों को अपने आंचल में इकट्ठा करता है। दुनिया ये समंद जहर है, पर साथ में है तू जब, किसको फिक्र है परमेश्वर कश्ती डूबे या रहा करे। वो क्या भक्ति करेंगे जो खाते रिज़क हराम का, गुरु की सेवा करी नहीं बखान करें ब्रह्म ज्ञान का। हर वक्त दिल में दुनिया से चलने की रख तैयारी, तेरे द्वार पे परमेश्वर जाने कब भेज दे सवारी। कैसे कुदरत का पता पावे वो इंसान जिसके दिल पे रात दिन साया करे शैतान। हे परमेश्वर, मनुष्यों में देवताओं जैसी दिव्यता नहीं, फरिश्तों जैसी उड़ान नहीं जो तेरी आराधना के शब्दों के पंख लगाकर उड़ जाएं और तुझ तक आ जाएं। हे परमेश्वर, जो कोई तेरी तरफ को उड़ता है तो अंधेरे मन में छुपे पाप के दुष्ट दूत
उन पंखों को कतर डालते हैं। हे प्रभु, तू हमें अपने महल तक उड़कर आने का आशीष दे। हे परमेश्वर, बहुत देर हवा ली हमने जगत के झोंकों के बीच। हे प्रभु, खूब फिरे हम आंधी के थपेड़ों में इधर उधर। हे परमेश्वर, खूब देखे हमने स्वर्ग के चमन और देवताओं के दिव्य उपवन, पर आश्चर्य है कि हम जिस राह पर भी गए वह तेरा ही साम्राज्य था। हम थक कर जहां भी कहीं बैठे वो तेरे ही राज्य की सीमा में था। हे परमेश्वर, ग्राम से ग्राम, नगर से नगर, सब जगह मैं तुम्हारी आराधना के दीप को लिए फिरता रहा। तुम्हारे हरे बांस की बंशी इस देह को मैं यहाँ से वहाँ लिए फिरता रहा। कभी सहरा और कभी वन में, तो कभी फूलों से भरे चमन में। तुम्हारे दिव्य राग मेरे मन में थे, वे राग मेरे तन में थे। हे परमेश्वर, तुम्हारे ज्योतिरथ पर आरूढ़ हुआ मैं जाने कहाँ कहाँ, जाने किस किस लोक, जाने किस किस जूना जून में फिरता रहा। हे परमेश्वर, मेरे होठों पर तुम्हारा ही गीत था। किसी ने मुझ पर फूल बखेरे, किसी ने कांटे, पर मेरी आंखों में तो सागर जैसा उफान था। मैं तो मौन हुआ, धुंधले नेत्रों से फकत तुमको ही देखता था, तुमको ही महसूस करता था। हे परमेश्वर, मैं जो तुम्हारी स्तुति करता हूँ, मुझे स्तुति का तरीका नहीं आता। मेरे शब्द बेडौल, अशास्त्रीय, अनगढ़ हैं। वे शब्द मामूली, मासूम, ग्रामीण, गोल मटोल, नंग धड़ंग बच्चों जैसे हैं जो कुछ जानते ही नहीं। गोल गोल आंखों से वे तुम्हें घूरते हैं। कभी चुप तो कभी तू तड़ाक में बोलते हैं, पर तुम्हें तो बालकों से प्यार है, चाहे वे कैसे ही बेहूदे और बिटरूप हों। ऐसे ही हे परमेश्वर, अनगढ़ और सीधे मन वाली मेरे द्वारा तुम्हारी स्तुति है। मेरे बेअंत नमन तुझे कबूल हों, मेरा प्रणाम कभी तो तुझको पहुंचा करे। सतगुरु ने ईश्वरीय ज्ञान का जो दीवा तुम्हें थमाया है उसे बुझा मत देना। तुम्हारे संग संग अनगिनत आत्माएं इस प्रकाश में परमेश्वर के महल तक जाएंगे। हे परमेश्वर, मेरे अंधकार के पिंजरे को तोड़ दे, जिससे मेरी आत्मा तेरी तरफ को उड़कर आ सके। मैं तो बस करुणा में भरा प्रार्थना में सर को झुकाए हुए बैठा रहता हूँ चुपचाप। मेरी आत्मा व्याकुल होती है और फिर शांत हो जाती है। हे परमेश्वर, कितनी ही आत्माएं मेरे पास आती हैं और मुझसे लिपट लिपट कर रोती हैं। मेरे सामने बैठे वे रोते रहते हैं, सितारे उनकी आंखों से टूटते रहते हैं। हे परमेश्वर, मैं तो बस तुम्हारी ही तरफ देखता हूँ। फरिश्तों के बच्चे किन्हीं बूढ़े वृद्ध पुरुषों की तरह गंभीर और उदास होकर मेरे गीतों के अर्थ को खोजते खोजते रोने लग जाते हैं। हे प्रभु, मेरे मन में ये कैसा तुम्हारा काव्य लिखा पड़ा है। हे परमेश्वर, सच्चे मोती जैसा मेरा मन इस संसार तक आते आते काला सियाह पड़ जाता है। तुम्हारी ज्योति मन के कोहरे में ढक जाती है। देवता और स्वर्ग के कल्प वृक्ष मेरी आंखों से ओझल और अलोप हो जाते हैं।
तुम्हारी स्तुति के उन दिव्य मंत्रों को मैं यहाँ तक आते आते भूल जाता हूँ, जिन मंत्रों से मैं देवताओं के संग तुम्हारा श्रृंगार किया करता था। वे देवता मुझे ढूंढते ढूंढते जब मृत्युलोक में आते हैं तो दुर्गति और दुर्दशा में जब कांटों पर पड़ा देखते हैं, वे व्यथित होकर अपना कलेजा पीटते हैं। हे प्रभु, मेरी करुणा कहाँ कहाँ मुझे लिए विचरती है। आकाश गंगा के परे से देवता मुझे दुख भरे इस संसार में छोड़कर तुम्हारे पास वापस चले जाते हैं। जगत की पाप रूपी चट्टान पर मैं किसी बालक की तरह तुम्हारी पुण्य आराधना का दीवा बाले बैठा रहता। उस प्रकाश में कितनी ही आत्माएं तुम्हारे आकाशीय महल में चली जाती और मैं बैठा देखता कि किधर को जाऊं, कैसे सितारों से परे तुम्हारे अमृत धाम में जाऊं, क्योंकि तब तक तुम्हारे रास्ते को मैं भूल चुका होता। मेरी आंखों में भवसागर का अनंत सन्नाटा होता, वेदना का संसार होता, जन्म मरण होता, और तुम मेरी आंखों से इस तरह अलोप होते जैसे सूरज बादलों के पीछे आया होता। उस तक पहुंचने के लिए न कोई दरवाजा होता, न कोई खिड़की। पत्थर की तरह खामोश हूं मैं तेरे ख्याल में, बुत में रूहे बेहोश को कभी तो होश हुआ करे। थोड़ी देर के लिए भी खाली मत बैठो, खाली आदमी के मन में अंधेरा होता है। उसका मन अंधे पशु की तरह होता है, जो जगत वन में उसे ले जाकर लहूलुहान करता है। तुम अपनी आत्मा में प्रकाश को इकट्ठा करो, अनंत प्रकाश की साधना करो। हे परमेश्वर, जब जब मैं सुख दुख के परिधान पहने जगत में आता, तुम्हारे देवगण मेरे संग संग आते। हम कभी किसी सितारे पर, कभी किसी पर्वत पर, कभी किसी समुद्र के किनारे तुम्हारी आराधना और पग पग पर उपासना करते। तुम्हारा प्रकाश हमारी आत्मा पर अटल छत्र बना हमारे साथ साथ रहता। जहां जहां हम जाते वहां वहां हमारे साथ साथ चलता। हे परमेश्वर, जीवन के ऊबड़ खाबड़ रास्तों पर भी तुम्हारी स्तुति के गीत मेरे होठों पर रहते हैं। कभी मेरे पैर शमशान भूमि के सन्नाटों से गुजरते, तो कभी जंगली घास के फूलों के बीच से गुजरते। कभी शरद काल की शीतल ओस मेरे वस्त्र भिगोती, तो कभी ग्रीष्म की गर्म हवाएं मेरे फटे सूखे होठों पर जमी पपड़ी को उखाड़ती। पर मेरे हृदय की घाटियों की चट्टानों पर लिखे तुम्हारे देवगीत कभी चुप ना रहते। वे तो अंतरिक्ष में गूंजते ही रहते, वे कभी चुप ना रहते। हे परमेश्वर, लंबे लंबे पेड़ों के पतझड़ के बीच कभी मेरा सूर्य उदय होता, तो कभी सूर्यास्त होता। नदी के उठते पत्थरों से टकराते नाद ब्रह्म में आकाश की तरफ को उठते चले जाते मेरे प्राण। जल लहरों से अपने मुख को धो धो कर बार बार करता मैं, हे अनंत तुम्हारा स्तवन। जल, पत्थर, पहाड़, पेड़, बादलों से होते मेरे नेत्र अनंत में जाकर करते तुम्हारा वंदन, तुम्हारा आराधन। हे शाश्वत ब्रह्म, हे सनातन परमेश्वर, हे मेरे अंतर्यामी, हे मेरे अनंत परमेश्वर,
कीकरों की चुभन को भी मैंने चुभन ना माना। मैंने तो उन्हें भी फूल ही समझा और अपने सीने से लगा के रखा। हे परमेश्वर, कीकरों की कटीली डालों के परे मैं तो आकाश में चमकते तुम्हारे दीवा नक्षत्र को, सूर्य को, उस प्रकाश पुंज को देखता। कटीली कमचियों के नीचे पेड़ों की जड़ों पर छोटी छोटी घास जो नन्हे बालकों की तरह उपेक्षित पर अपनी मुट्ठियों में नन्हे नन्हे फूल लिए खड़े थे, वे सब फूल मैंने तुम्हारे चरणों में अर्पण कर दिए हैं। हे परमेश्वर, तारों की झनकार का साज हाथ में लिए सितारों के बीच बैठा हुआ मैं तुम्हारे प्रेम का गीत गाता हूँ। फरिश्तों के बच्चे अपने सफेद मुलायम पंखों से उड़ते मेरे पास आकर बैठ जाते हैं, कभी थिरकते हैं, कभी मेरे संग संग उन गीतों को गाते हैं। आसमान में जब फरिश्ते तेरी इबादत में खड़े हों, मेरा इश्क भी फरिश्ता बनकर तेरे कदम चूमा करे। 4 दिन भक्ति करे और 5वें दिन पता चला कि कुत्ते भौंकाते फिर रहे हैं। तुम ऐसों में से मत बनना। मैंने संतोष माना और तुम्हारी ही असीम करुणा और महिमा को सृष्टि के एक एक तरण में और कण कण में जाना। हे परमेश्वर, देवगण रथ जोड़े मेरी प्रतीक्षा में खड़े रहते और मैं ग्रामीण बालकों के साथ गारे मट्टी के खिलौने बना बना कर खेलता रहता। हे परमेश्वर, तुम्हारे गीत के बोल सुनाता कि कहीं दूर गगन से मेरे दिल में आवे चांदना। परमेश्वर, तेरे देवता बिखरावे चांदना। बच्चे ताली बजाते, हंसते हंसते जब उनके नेत्र भीग जाते और उन्हें दिखना बंद हो जाता, तो मैं तुरंत उन्हें हंसता रोता छोड़ रथ पर चढ़ जाता। हे परमेश्वर, किताबों के पन्नों की तरह तुम्हारे लिए मेरे होठ फड़फड़ाते हैं और खामोश हो जाते हैं। पतझड़ में भी फूल खिलते हैं और झड़ जाते हैं। दिए की लौ थर थराती है और शांत हो जाती है। लोग मेरी दुनिया में आते हैं और मेरी दुनिया से चले जाते हैं। मैं तो समुद्र के किनारे नेत्र बंद किए तो कभी नेत्र खोले बैठा रहता हूँ। लहरें मुझे छूती हैं और मुझसे बहुत दूर उस धुंध किनारे पर चली जाती हैं। हे परमेश्वर, नीले आकाश तले जंगली घास पर फूल खिलते हैं। लोग उनकी कदर नहीं करते, पर तू कदर करता है। तू उन्हें स्वर्गीय परिधान पहनाता है। छोटी छोटी चिड़ियां झुंडों में फुदकती हैं और गीत गाती हैं। उनके गीतों की किसी को चाह या परवाह नहीं है, पर तुझे है। हे परमेश्वर, तेरे नाम लेने वाले संसार की धूल गर्द में मारे मारे फिरते हैं। उन्हें कोई घास नहीं डालता, किंतु हे सुल्तानों के सुल्तान, तू उनको प्यार करता है, तू उनको अपनाता है और अपना करके रखता है। हे परमेश्वर, जन्म जन्म के मेरे लेख तू लिखता है और फाड़ देता है। लेख लिखे जाते हैं और फाड़ के फेंक दिए जाते हैं। पेड़ों में कभी कनस फूटते हैं और कभी जड़ों से ही सूख जाते हैं और कभी गिर जाते हैं। पैर दुखने लगते हैं, पर चलते चलते रास्ते खत्म नहीं होते।
थक कर मौन और बेजान हो जाते हैं मेरे प्राण, किंतु मृत्यु के बाद भी मेरी आत्मा नक्षत्र की तरह तुम्हारी मौन आराधना में आकाश में यहाँ से वहाँ पक्षी की तरह उड़ती फिरती रहती है। जगत वृक्ष की टहनी पर किसी पक्षी की तरह मेरे प्राण रात दिन तुम्हें पुकारते रहते। पेड़ पर कभी फूल खिलते तो कभी पतझड़ की उदासियां आकर उतरती। नीचे समंद है ऊपर अंबर, घट में जहर की बोझ थकान। बिना तेरे ओ मेरे मीता, पाऊं कहां चैन विश्राम। अगर तुम सब तरह के सुख संपत्ति और अंत में मुक्ति चाहते हो तो केवल परमेश्वर की आराधना करो। सभी देवता उसी एक अनंत परमेश्वर की आराधना करते हैं। सब उसी से मांग मांग कर दुनिया को देते रहते हैं। जब उसके गदा यानी फकीर भर देते हैं शाहाने जमाना की झोली, दुनिया के शहंशाहों की झोली जब उसके फकीर भर देते हैं, उसके मोहताज की ये हालत, तो मुख्तार का आलम क्या होगा, उस परमात्मा का क्या आलम होगा। हे परमेश्वर, तुम्हारा यह जगत वृक्ष भरपूर है। कभी वृक्ष पर फरिश्ते उतरते तो कभी पिशाच और कंकाल बरसते, कभी धर्म तो कभी पाप के फूल। मैं तो पेड़ के एक कोने पर बैठा अनंत अंतरिक्ष में उड़ने की घड़ी गिनता रहता और वृक्ष के लिए प्रार्थना धन्यवाद करता कि तुम्हारा धन्यवाद हे वृक्ष, जो इतने समय तुम्हारी गोद में मेरी आत्मा ने विश्राम किया। हे परमेश्वर, हे पशुपति, यह जीवात्मा पशु के तुल्य मूर्ख, गंवार और अज्ञान की मोह निद्रा में पड़ा संसार के वन में विचरता फिरता है। हे परमेश्वर, जीवात्मा जब तेरे धाम से उतरकर पृथ्वी पर आता है तो तेरी महिमा को भूलकर तेरा तिरस्कार करता है। क्षमा हे पशुपति, क्षमा। भोजन कर लेने पर मनुष्य, अन्न की मतलब निकल जाने पर मित्र की, माता पिता के बूढ़े हो जाने पर पुत्र माता पिता की उपेक्षा करते हैं और पूर्ण विद्या पाकर नीच शिष्य गुरु का तिरस्कार करता है। अधम नीच किसान जीवन भर पशु की कमाई खाता है और उसके बूढ़ा होने पर कसाई को दे देता है। रोग ठीक हो जाने पर रोगी वैद्य की और इस लोक में जीव परलोक और धर्म की उपेक्षा करता है। हे परमेश्वर, मेरी आत्मा ऐसी ना होवे। हे प्रभु, तुम्हारे सिवा कौन है जो मेरे अपराधों को क्षमा करेगा। हे परमेश्वर, मेरे दुष्कर्म ही मुझे सर्प बनकर डसते हैं। मेरे बुरे विचार ही मेरे पैरों के लिए डकसूल और बंकार कांटे बन जाते हैं। मेरा गुमान, मेरा अभिमान ही मुझे मथता रहता है। मेरा ज्ञान, मेरा अंधापन ही, हे प्रभु, मेरी आत्मा को तुमसे दूर भटकाता रहता है। तुम्हारे प्रेम को प्रेम न समझकर मैं संसार की झाड़ियों में अटका खड़ा रहता हूँ। हे परमेश्वर, मुझ पर तरस खा और अपनी गोद में मुझे उठा। हे प्रभु, रजनीगंधा मेरे मन के आंगन में महकती है। भोर प्रातः के मंद सितारों के प्रकाश किरणें उतरती हैं।
प्रकाश मणियों की तरह सागर की लहरें दमकती हैं और शांत हो जाती हैं। हे परमेश्वर, तुम्हारी दिव्यता मेरी आत्मा के आंगन में उतरती है। जीवन और मौत के घाट हैं दो, जहां तेरी जोत बले, जहां कोई न संग चले, वहां तू ही संग संग चले। हे परमेश्वर, जन्म जन्म की स्मृतियां परछाइयों की तरह एकत्र होकर संसार समुद्र के किनारे पर खड़े होकर तुम्हारी अर्चना करती रहती हैं। जन्मांतरों की व्यथा वेदनाएं और की हुई प्रार्थनाएं सब की सब मेरी परिक्रमा करती, जैसे देवता तुम्हारी ही परिक्रमा कर रहे हों। मेरे नेत्रों से तुम्हारी ही करुणा उतरकर उन्हें बच्चों की तरह पुचकारती, दुलारती, थपकोड़ कर अपने अंक में यानी गोद में सुला लेती। हे परमेश्वर, तुम्हारे अनंत प्रकाश पुंज के सामने मेरे नेत्र चुंधिया जाते। मैं प्रार्थना करने तुम्हारे सामने बैठता तो दुष्ट आकृतियां मुझे वहां से धकेल कर दूसरी तरफ कर देती। हे प्रभु, वे मेरे पाप ही तो थे। हे परमेश्वर, मेरे बुरे कर्मों की वेदना से पैदा विष ज्वाला मुझे रात दिन दग्ध करती रहती। हे परमेश्वर, कहाँ तक मैं तुमसे अपने अपराध क्षमा कराऊं, कहाँ तक मैं अपने अवगुणों का बखान तुमसे करूं। मेरे तन मन की कमजोरियों को तो तुम तभी जान गए होगे जब मुझे कच्ची मिट्टी से तुमने बनाया था। फिर भी कच्ची मिट्टी के डलों को तुमने बहती नदी में रखकर एक पुल बनाया, ऐसा पुल जिससे अनगिनत आत्माएं तुम्हारे साम्राज्य में प्रवेश करें और वे प्रवेश पाती रहें। तुम्हारा जादू ही तो है जो तीव्र नदी के प्रवाह में भी कच्ची मिट्टी के डलों को गलने नहीं देता। तुम मुझे गलने नहीं दोगे। तुम मेरे विश्वास को अटल होने का वरदान दे चुके हो प्रभु। तुम मेरी लज्जा को बिखरने ना दोगे। तुम किसी भी जन्म में, किसी भी युग में मुझे बिखरने ना दोगे। मुझे बिखरने ना दोगे। हर लोक में तुम्हारा अटल छत्तर मेरे माथे पर साया करता है। हे परमेश्वर, पत्थरों के बुतों जैसे पत्थर दिल इंसानों से, फूल जैसे मेरे प्राण तुम्हारे संसार में टकराते और चोट खाते। अपनी आत्मा की किताब लेके मैं तुम्हारे सामने उपस्थित होता। कितनी ही आत्माएं मेरे संग संग तुम्हारी आरती के दीवे लिए खड़े रहते। उनकी आंखों में पश्चाताप के आंसू भरे रहते। तू मेरा साहिब मेहरबान, तू दाता मेरा मेहरबान, तेरा अंत न जाने कोई, वो जाने जो तेरा होई। जब तक किसी के तन में बीमारी का दुख रहता है, वह शांत कैसे रह सकता है। जब तक पाप का विष शरीर में भरा रहे तो आत्मा उद्विग्नता से कठोर दुखों से कैसे बच सकती है। हे परमेश्वर, जब जब तुम मेरे विष से पकते, भद भद करते, शरीर को चीरा लगाते, तब तब हे परम वैद्य, मैं घबरा कर तुम्हारा हाथ पकड़ लेता और हाय हाय करता। तुम ठहर जाते कि चलो अगले वक्त में,
अगले जन्म में विष का ये फोड़ा नष्ट कर देंगे, पर मेरी घबराहट, मेरे मन की कमजोरी वैसी की वैसी ही बनी रहती। मैं बार बार तुम्हारे पैर पकड़ता, मैं बार बार तुमसे याचना करता, हे परमेश्वर, मट्टी के वे घड़े जिन्हें मैं अपने कंधे पर धरे तुम्हारी आकाश गंगा से भरता और मृत्युलोक की आत्माओं को वो अमृत पिलाता। वे घड़े कोई कोई तो उनमें से मेरे कंधे पर धरा धरा ही फूट जाता। वे घड़े मेरे साथ, मेरी आत्माएं, मेरे सहयोगी होते। कोई ओछा कहकर छलकता, कोई नदी में घुसता ही नहीं कि गल ना जाऊं, तो कोई मेरे कंधे पर और मस्तक पर बैठकर भी मुझसे प्रसन्न ना होता। ये तुम्हारे घड़े, ये तुम्हारे शकोरे, तुम्हारे प्याले, इन्हें मैं बड़ी एहतियात, बड़े प्यार से अपने कलेजे से लगाए फिरता। मैं पग पग पर तुम्हारा धन्यवाद करता, सुमरन करता। तुम्हारे आकाश से मेरा सर और जमीन से मेरे पैर चिपके रहते, धर्म के रस्सों से मेरे पैर बंधे रहते, धर्म के रस्सों से मेरा शरीर जकड़ा रहता, पर उससे मैं प्रकाशवान ही रहता, आनंदित ही रहता। जो अपने रस्से ढीला करना चाहते वे दुखी होते। हे परमेश्वर, तुम्हारी प्रार्थना में जब बंद होते मेरे नेत्र, कितने ही साए मेरे निकट आते और प्रार्थना करते कि शांति शांति। संसार में कर्तव्यों के बोझ से हम थके हुओं को शांति। तू मैं जो बन के वृक्ष भी करते रहते, उस प्रकृति से हमें, हे सनातन पुरुष, शांति मिले। हमारे भीतर जो उबलते गर्म पानी के चश्मे और स्रोत, उस दाहक जलन से, मन के सूनेपन से, अपने ही आंगन से हमें मिले तुम्हारी शांति। तेरा अंत न पावे कोई, पावे जिसके संग तू होई। तेरा पार लखे ना कोई, जिसे तू लखावे लखे है सोई। लोग पारस को पत्थरी समझ के नदी में फेंक देते और बाद में पछताते। हे परमेश्वर, मैं प्रार्थना करता हूं, तू इन लोगों को क्षमा कर। ये नहीं जानते कि ये क्या कर रहे हैं। ये तेरी महिमा को नहीं जानते। ये तेरी महिमा के उजाले को आत्मा रूपी पात्र में संभालने के योग्य नहीं है। हे जगतपति, हे अनंत ज्योति, उनकी बुदबुदाहट को तो सुन, उन्हें क्षमा कर। सब शब्द मेरी प्रार्थना में आके सम्मिलित होते हैं तो मैं एक शोर बनकर तुम्हारे सामने खड़ा हो जाता। मैं अपने आप को न जाने कैसा पाता और पहचानने की कोशिश करता, पर अपने में नेत्र गढ़ाए जब मैं टकटकी लगाए देखता तो तुम ही मुझे अपने भीतर के अंधेरे में किसी नक्षत्र की तरह चमकते नजर आते। जब मैं चलता तुम भी चलते, जब मैं बैठता तुम भी मेरे संग बैठ जाते, जब मैं सोता तुम भी मेरे संग शयन करते। हे मेरे अनंत परमेश्वर,
मेरा मन तो मट्टी के खिलौनों में ही मगन रहता, संसार में खोया रहता। तुम मुझे बार बार समझाते, सुनो अब तुम बच्चे नहीं रह गए हो, ये खिलौने और तुम। आखिर इस संसार को समझने का भी प्रयत्न करो मेरे राजकुमार। आखिर कब तक तुम बच्चे बने रहोगे? कब तक तुम नदी के किनारे बालू रेत के संसार की कल्पना करते रहोगे? कब तक तुम खिलौनों और घरौंदों के टूटने की आवाज पर दुखी होते रहोगे? पर मेरा मन तो खिलौनों से बंधा था। मेरे मन में तो जाने कैसा ममता का ज्वार भाटा था। मेरी आंखों के सामने तो एक न समाप्त होने वाला सपना था, जिसे मृत्यु से पहले टूटना ही नहीं था। पर मृत्यु तो कितनी ही बार हुई। मृत्यु के बाद भी तो संसार था, रहस्य का संसार, आत्माओं का संसार, स्वर्ग और नरक का संसार, जन्म और मरण का संसार, सुख और दुख का संसार। हे सपने के रचने वाले, हे अखिलेश्वर, तुम्हारी कृपा के बिना क्यों कर मैं अपने दुख स्वप्न की वेदना से छूट सकता था। अभी मेरे दुख के समाप्त होने का समय नहीं आया। हे परमेश्वर, तूने मेरे कंठ में फर्ज कर्तव्य की इतनी लंबी रस्सी बांध दी है कि जिसमें मैं उलझता फिरता हूँ। लोक लोकांतरों की घास और कांटे मुझे चुगने पड़ते हैं। क्या मनुष्य, क्या देवता, सबसे मुझे सिर मारना पड़ता है। बार बार मेरा सर दुख की चट्टानों से टकराकर उन्हें फोड़कर तुम्हारा राजमार्ग तैयार करता है। धन्यवाद हे परम पुरख, कम से कम तूने मुझे अपनी सेवकाई तो बख्शी। मेरे सर को तूने दर्द के वास्ते ही सही पर पैदा तो किया। धन्यवाद कि तूने मुझे फूल बनाया, चाहे बन का ही फूल बनाया। तेरी महिमा न जाने कोई, जाने जिस पे दयाल तू होई। तेरा अंत न पावे कोई, पावे जिसके संग तू होई। हे परमेश्वर, मैं तो कांटों की तरह बुरा और सबको चुभता ही रहता। तेरा शुक्र कि तूने मुझे फूलों के साथ रख दिया और अपनी खुशबू की नजदीकी मुझे बख्शी। हे प्रभु, तू उनसे प्रसन्न होता है जिनके काम नेक हैं और जो तेरी प्रशंसा करते रहते हैं। हे प्रभु, न तो मेरे काम ही नेक हैं और न मुझे तुम्हारी स्तुति ही आती है। फिर मुझसे तुम क्यों प्रसन्न होने लगे? किंतु हे प्रभु, मैं तुम्हारी शान में ये लिखता हूँ कि तू खतावारों को भी बख्शता है, तू अयोग्य व्यक्तियों को भी बहुत कुछ देता है और तू निकम्मे पेड़ों पर भी फूल खिलाता है। हे परमेश्वर, मेरी कमियों को न देख। हे परमेश्वर, मैं इस योग्य कहाँ जो तेरी आज्ञाओं के हल्के बोझ को भी उठा सकूं। हे परमेश्वर, मेरा हाल तो उस बच्चे जैसा है जो घुटनों के बल चलता है और हाथ में जो भी मट्टी, बजरी या कंच आता है उसको मुंह में दे लेता है और जब वो ही गले में अटकता है तो रोता है, चिल्लाता है। हे प्रभु, मुझे क्षमा कर। हे परमेश्वर, मैं तो तुम्हारे प्यार के फूलों को अपने हृदय की भूमि पर बोता था। पाप की आत्माएं उन्हें हाथ के हाथ उखाड़ने में लगी रहती।
पर मैं हारा नहीं। मैंने तुम्हारी फुलवारी को सूखने नहीं दिया। हे प्रभु, मैंने नहीं बल्कि तूने ही मेरे विश्वास के समुद्र को नहीं सूखने दिया। हे परमेश्वर, जो इस पर विश्वास करते हैं, तू उनके विश्वास को टूटने मत देना। हे परमेश्वर, मेरा शरीर थक कर निढाल हो जाता, पर दुर्बुद्धि का अंत नहीं होता। हे परमेश्वर, मेरी आयु समाप्त होने को आ जाती, पर मेरा ज्ञान समाप्त होने को नहीं आता। लखे न कोई तेरा पार, लखे जो तू आप हो खेवनहार। कोई न कर सके तेरा बखान, करे जिसे तू लेवे थाम। हे दया सागर, हे परमेश्वर, हमें क्षमा कर। हमें शक्ति दे कि हम तेरे उजाले को आदर के साथ मस्तक पे स्वीकार करें। जन्म में, मरण में, धरती पर, आकाश में, जहाँ कहीं भी हमारी आत्मा रहे, यह आत्मा तेरी सेवकाई में रहे। अनंत में क्षितिज पर मैं सूर्य को उगते देखता। दोपहर में वही तीक्ष्ण सूर्य मेरे माथे पर तपता। शाम को अस्ताचल पर सूर्यास्त के बाद अंधकार का साम्राज्य उतरता। मेरी प्रार्थनाएं कभी पूर्ण न होती, मेरी आराधना कभी सही ढंग से न होती। क्षमा के वास्ते ठीक ठीक शब्द मैं तुमसे कभी कह नहीं पाता। हे परमेश्वर, तुम्हारी आराधना तो बस दिव्य आत्माएं ही करती हैं। मैं जब भी आराधना करता, न जाने कौन मन के कोने में बैठा कथा बाँचता रहता और मैं सुनता रहता। मेरे दुष्कर्मों का मायावी अध्यक्ष मेरे दस्तखत करा के हे परमेश्वर तुम्हारे पास लाकर दिखाता कि देखो, ऐसे चल रहा है धर्म चक्र, ये हो रही है आराधना, ये है तुम्हारा देवपुत्र जिसे तुम कहते हो अपना कुंवर। हे प्रभु, मैं तो तेरे हाथ पर धरा एक मट्टी का दीवा हूँ, चाहे तू इसे जलने दे या चाहे बुझा दे। हे प्रभु, ये देह, ये शरीर तो ऐसा है जैसे नदी का किनारा जो ना जाने कब जल के वेग से कट कर गिर जावे, और इस किनारे पर बैठा सूर्यास्त तक बस मैं तुमको ही याद करता, तुम्हारी ही आराधना करता, तुम्हारे ही नाम को जपता रहता। मेरी वेदना को सिवा तुम्हारे और कौन जानता है। वे पेड़ जिन पर बाहर में भी फूल नहीं आए, वो माँ जिसकी कोख उम्र भर सूनी पड़ी रही, वो हृदय जो आज भी उजड़े हुए वीरान खंडहर सा सुनसान है, कौन जानता है तुम्हारे सिवा संसार के इन दुखों को। मेरा मन आस उम्मीद के फूल रास्तों में बिखेरता, वहां से तुम नहीं, कुत्ते, ढोर, गधे, बैल गुजर जाते। मेरे फूलों की कदर को कौन जानता सिवा तुम्हारे, पर तुम देवताओं का लोक छोड़कर मृत्यु के मेरे इस संसार में क्या करने आते। देवताओं द्वारा रचित स्तुति गीत सुनकर तुम भला मेरे बेहूदे गीत क्यों सुनते। झुनकटों के आर पार मैं तुम्हारी गीत गाता, पर तुम्हें कहाँ फुर्सत रखी है जो सितारों और आकाश गंगा की लहरों के दिव्य संगीत को त्याग कर मेरी दुर्गंध युक्त सांसों की साए साए को सुनने आते। तेरा भेद न कोई खोले, खोले तो जिसके भीतर से बोले। तिल भर तेरा अंत न पावे, तिल में साहिब आप समावे।
हे परमेश्वर, हे परमदेव, तुमने जब ये जगत रचा तब क्या तुम्हारा मन असंतुष्ट था? उस समय क्या तुम्हारे मन में कोई पटारे थे? जब तुम जगत काव्य को रच रहे थे, आकाश में विचरते बादलों पर बैठे फरिश्तों के बच्चे उन बादलों पर सवारी खाते यहाँ से वहाँ फिरते होंगे। गंधर्वों की वीणा के स्वरों पर तुम्हारा ध्यान नहीं रहा होगा। तब सिद्धों के मंत्र और ऋचाएं तब मौन गगन में ही शयन करते रह गए होंगे। जब तुमने इस विश्व को रचा, पानी और आग को हवा के दुपट्टे में बांधकर तुम्हें क्या मिला? मनुष्य के चलायमान मन को बना के तुम्हें क्या मिला? पाप के दुष्ट अंधकार को उपजा के और दुख की अथाह वेदनाओं को उत्पन्न करके हे प्रभु तुम्हें क्या मिला? हे विश्वात्मा, ये मन पवित्र ही रहा करता तो क्या हर्ज था? तुम्हारी आत्माएं पाप की अग्नि में दग्ध न होती तो क्या हर्ज था? मृत्यु लोक की जगह तुम अमृत लोक बना देते तो क्या हर्ज था? हे परमेश्वर, मेरे संग सखा सब मुझे त्याग कर चले जाते और अपने दुख में अकेला किसी पतझड़ के पेड़ की तरह चुपचाप मैं तुम्हारे गगन को ताकता। दुख में ना कोई मेरा संगी साथी होता, ना कोई मेरा मीत होता। अपने दुख में एक तुम्हारा नाम जपते मेरे प्राण, मेरे शरीर का बल और प्रकाश निस्तेज हो जाता। मृत्यु के बंधन मेरे ऊपर आ पड़ते, सब तुम्हारे ही तो हाथ में था। तुम्हारे सिवा कौन मुझ जैसे बुरे की सहायता को आ सकता था? एक तुम्हारे सिवा किसी दूसरे से मेरी जान पहचान भी तो न थी। होती भी तो मैं सिवा तुम्हारे उसे क्यों पुकारने जाता? अंधेरे और उजाले मेरे चारों तरफ घूमते रहते। गुफाओं में बैठे विरक्त मुनि ध्यान समाधि में बैठे रहते। न मैं उनको देखता न वो मुझे देखते। देवता अपने आप में व्यस्त थे, मेरे पास आके वे क्या करते? न मेरा उनसे वास्ता था न उनका मुझसे। मेरा तो तुम्हारे सिवा कोई था ही नहीं, और न हुआ और न मैंने किसी को कहा कि मेरे निकट आओ, क्योंकि मेरे निकट तो सिर्फ तुम थे। कण भर तेरा मरम न जाना, कण में साहिब आप समाना। कण के भीतर पर्दा किया, कण के भीतर जलता एक दिया। मनुष्य इस संसार में आने के बाद इस संसार में अपने करने के मकसद को भूल गया, किंतु हे प्रभु, जो तेरे सेवक हैं वे तुझको कभी नहीं भूलते। चाहे उनके वस्त्रों में कितनी ही मट्टी लग जाए, धूल जम जाए, वे फिर से अपने वस्त्रों को पवित्र करते हैं और तेरे सामने आते हैं। हे परमेश्वर, गर्म हवाएं मेरे उपवन को झुलसाने के लिए पर्याप्त थीं, पर तुमने ऐसा होने न दिया। तुम मुझे ढके रहे। हे परमेश्वर, मेरे ही उपवन में पैदा जहरीले कीड़े मेरे उपवन को उजाड़ डालने में समर्थ थे, पर तुमने ऐसा होने न दिया। मेरे शरीर को सुखाकर गली हुई लकड़ी की तरह बना डालने के लिए मेरे शरीर के रोग ही काफी थे, पर तुमने उसे बीजने न दिया। मैं तो कभी बर्फ के डले की तरह पिघल कर बह जाता, किंतु हे मेरे प्रभु, तुमने मुझे बहने न दिया। हे मेरे निरंकार, हे परम पावन, हे परम पुरख, मुझे नरक में ले जाकर अग्निग्रास बना डालने के लिए मेरे पाप पर्याप्त थे, पर तुमने ऐसा होने न दिया। मेरे दुष्कर्म, मेरे बुरे कार्य मुझे तबाह करने के लिए काफी थे, पर हे नाथ,
हे करुणा के समुद्र, हे अधर्मों के, हे गुनाहगारों के उद्धारक, तुमने मेरी लज्जा को बचाया। तुम तो मुझे हर आंधी तूफान में अपने दामन से ढके बैठे रहे, जैसे कोई पक्षी अपने पंख रहित बच्चे को पंखों में दुबकाए बैठा रहे। जिस लोक में भी रही आत्मा, तुम संग ही संग रहे मेरे, बिना पंख के अपने बच्चे को जैसे पंछी पंखों से रहे घेरे। हे परमेश्वर, तुम्हारे अनंत में उड़ान भरने के लिए तैयार बैठे रहे मेरे प्राण, पर इस जगत वृक्ष की लकड़ी से किसी बढ़ई की तरह बहुत सी आकृतियां मुझे लकड़ी काट काट कर, छील छील कर तैयार करनी थीं। तुम्हारे संसार सिंधु के अगम प्रवाह और अंतहीनता में तुम्हारी तरफ आने को कई बार जहाज के रस्से खुले और फिर बांध दिए गए, क्योंकि समुद्र के किनारे की मिट्टी अभी मुझे बहुत सी उस मिट्टी से आकृतियां तैयार करनी थीं। चांदनी रातों में समुद्र तट पर कितने ही फरिश्ते हे परमेश्वर तुम्हारे प्रेम के गीत मुझे सुनाने आते। मैं सुनता और सुनते सुनते मेरे बाजुओं में भी फरिश्तों जैसे पंख उग आते। मैं चाहता कि फरिश्तों के ही साथ पंख पसार कर तुम्हारे अंतहीन अनंत नीले आकाश में उड़ जाऊं, पर अभी मुझे धरती पर पड़े दुखों में लिपटे कितने ही बीमारों को जाकर धीरज और धैर्य देना था। सब्र के बोल उन्हें सुनाने थे, इसलिए मैं तुम्हारे घर आ न सका। दीवे की जोत में जोत समाई, आप में आप राग धुन गाई। धन धन अगम अपार अथाह, धन निरंजन अलख अथाह। मनुष्य रात दिन माया में डूबा रहता है, इस कारण उसको अपनी तरफ आती मृत्यु दिखाई नहीं देती। जैसे नदी में डुबाया मट्टी का कच्चा घड़ा घुलता हुआ दिखाई नहीं देता, इसी तरह लोग दुनिया में लगे रहते हैं। जिस परमेश्वर के द्वार पे जाना है, उससे वे बेखबर बने रहते हैं। हे परमेश्वर, कौन था जो मेरी सिसकियों को सुनता? कौन था जो मेरी आंखों की भीगी कोर देखकर उन्हें पोंछने आता? कौन था जो मेरे पैरों में लगे दुख के कांटों को निकालने आता? तुम तो निराकार थे, तुम तो सुख दुख से रहित थे, निर्लिप्त थे। निर्लेप तुम्हें होना भी चाहिए, क्योंकि दुख सुख सहने को तो हम तुम्हारे मट्टी के पुतले ही बहुत हैं। स्वर्ग की शीतल सुगंधित हवाएं देवताओं के वास्ते हैं, हमारे लिए तो तुम्हारे द्वारा रचित सूखे बनों के कंटकों से आती गर्म हवाएं ही काफी हैं। हे परमेश्वर, जिनके कान कौवों की काय काय को सुनकर प्रातः और शाम होने का अंदाजा लगाते हों, उन्हें परमहंसों और गंधर्वों के दिव्य स्वरों और अनहद नाद ब्रह्म की क्या पहचान और क्या उससे उनको लेना देना। हे परमेश्वर, अपने अमृत धाम से बैठे बैठे ही एक दो बूंद हमारी तरफ को बरसा दो, क्योंकि हम जो विष की गर्मी में तपते हैं, हमारे लिए इतना बहुत है। हे प्रभु, वे तेरे देवता, वे तेरे पार्षद, वे तेरे आगे आगे चलने वाले आगेवान, उनकी आड़ में मुझे तेरा चंद्रमा सा मुख दिखाई नहीं देता। उनके चमकीले परिधान की ओट में ढका तुम्हारा अनंत सौंदर्य मैं देख नहीं पाता।
मैं तुम्हारे ज्योति रथ की तरफ को बढ़ता तो भीड़ मुझे रौंदती कुचलती, तुम्हारे सेवक और आगेवान मुझे डपटते। जैसे यहाँ लोग बालकों को आगे तक नहीं जाने देते और भगा देते हैं कि जाओ जाओ खेलो, तुम यहाँ क्या कर रहे हो, पर तुम उन आगेवानों को, आगे चलने वालों को ऐसा करने से रोकते। तुम्हारा रथ रुकता, तुम रथ से उतरकर मुझ धूल में सने असभ्य गंवार बच्चे को मैले फटे कपड़ों में ही उठाकर अपने हृदय से लगा लेते, मेरे माथे को और गाल को चूमते, अपने स्वर्ग के फूलों की माला में से एक फूल तोड़कर मेरे हाथ में देकर चले जाते। तुम्हारी सवारी चली जाती, मैं उस फूल को लिए जाने कब तक उसी मार्ग में बीचों बीच पत्थर के बुत की तरह बैठा रहता। देवता और फरिश्ते उस फूल की सुगंध पर आकर्षित होकर आते ही रहते, पर मैं तो तुम्हारे ध्यान में पलकें झुकाए बस युगों तक बैठा ही रहता, बैठा ही रहता। धन धन तू साहिब सरताज, धन धन तेरा अटल राज, धन धन प्रभु गरीब नवाज, धन तू साईं बेमोहताज। हे परमेश्वर, मैं सोचता था कि मैं तो तुमसे प्रेम करता हूँ, पर तुम मुझ पर तवज्जो नहीं देते। पर वो मेरा भ्रम था, मेरी दुर्बुद्धि ने मुझे बहुत भरमाया, बहुत दुख दिए। मेरा मन तो संसार में जहाँ तहाँ बिंधा पड़ा था, मेरे मन को चैन नहीं था। दुख के थपेड़ों ने मुझको निढाल कर दिया। जन्म जन्म मेरे बीत गए, पर मेरी दुर्गति और दुर्बुद्धि का नाश नहीं हुआ। तब एक दिन मुझे पता चला कि मैं तो तुमसे बिछुड़कर मन के जरा जरा से चोंचलों में बंधा पड़ा था। मैं तुमसे नहीं बल्कि तुम ही मुझसे प्यार करते थे। मेरा प्रेम तो केवल तुम्हें ताने मारने के लिए या तुमसे बहुत कुछ पाने के वास्ते था। हे परमेश्वर, एक तुम ही हो जो अपनी जीवात्माओं से सच्चा प्यार करते हो और समय आने पर उन्हें प्यार के अर्थ को सहनशीलता, समाधि और पवित्रता और निस्वार्थता के अर्थ को अच्छी तरह समझा देते हो। हे परमेश्वर, मनुष्य तो व्यर्थ ही बकवाद करता है। जब उसका मतलब नहीं पूरा होता तो वो तुम्हारी निंदा करता है। ऐसे बदबूदार कुत्ते तुमने पाल रखे हैं जो तुम्हारे ही ऊपर को भौंकते हैं। हे निरंकार प्रभु, हे मेरे परम पुरुष, मैं अपने आप को परम श्रद्धावान और दूसरों को दुष्ट नहीं सिद्ध कर रहा, तू मुझे क्षमा कर। पर मैं ये कहता हूँ कि तुम्हारी रचना में तुम्हारे रचे बुतों की आंखों में शर्म और हया नहीं है। देखो तो वे तुम्हें ही बुरा बताते हैं, तुम्हारे ही टुकड़े खाते हैं और तुम पर ही आंख निकालते हैं। तुम्हारी आज्ञा में या तुम्हारी अधीनता या तुम्हारी शरण में रहना ही तो भयानक अनिष्टों से बचने का एकमात्र उपाय है। नहीं तो आग की लपटें तो चाटने के लिए तैयार बैठी हैं, फूंकने को तैयार बैठी हैं। गर्म हवाएं तो सुखा डालने को तैयार हैं। एक तुम ही हो जो हम जैसे बुरों को भी अपने सीने से लगाए फिरते हो। हम जिनके अंग अंग में बंकार के कांटे उगे हैं। धन धन परम पुरख अविनाशी, धन धन तेरी ज्योत अविनाशी,
धन धन तेरा सकल पसारा, धन तो धनी अनंत अपारा। जो मनुष्य अभिमान करता है और गुरु की आज्ञा को भी नहीं मानता, वह सृष्टि में दैत्य और राक्षस जैसा होके यहाँ वहाँ डोलता फिरता है और उसे कहीं शांति नहीं मिलती। हे परमेश्वर, मैंने शरीर की खिड़की से झांक कर देखा तो तुम्हारे अनंत आकाश में तुम्हारा ही ब्रह्मनाद विचरता था। देवात्माएं सितारों के दिए लेके उड़ते फिरते थे। धरती पर पहाड़, नदी, वन, हवाएं तुम्हारी ही धुनों को गुनगुनाते थे। मैं उन देवात्माओं के बीचों बीच खड़ा तुमसे प्रार्थना करता था कि हे देव, मेरे मार्ग की थकान को दूर करो। हे देव, मेरे मार्ग की विघ्न बाधाओं को दूर करो। हे देव, मेरे सभी अनिष्टों को और मन के भय को दूर कर दो। हे अंधकार भरी गुफाओं को भी उजाला प्रदान करने वाले, मेरे दुरित दुख स्वप्नों को, दुख वेदना को नष्ट करके मेरा हाथ थाम के अपने अनंत शांति धाम की तरफ को ले चलो। हे परमेश्वर, मेरे होठों की फड़फड़ाहट पर ध्यान दे। हे परमेश्वर, मेरी प्रार्थनाओं को स्वीकार कर ले। हे परमेश्वर, मुझे जगत में रुंधड़ने और बर्बाद होने से बचा ले। हे प्रभु, भले ही मेरे हाथ, पैर और शरीर गंदगी में सने पड़े रहें, पर मेरे मुख पर तो तेरे मंत्र का पवित्र उजियार चमकता रहे। हे परमेश्वर, जिनको एक तेरा ही आसरा है, वो आसरा कभी ना टूटे। हे प्रभु, जो तुझ पर अटूट विश्वास रखते हैं, उनका विश्वास कभी ना टूटे। हे परमेश्वर, जो रात दिन तेरे उजाले को तकते हैं, उनके नेत्र कभी अंधेरों में न भटके। हे प्रभु, तूने मेरी आत्मा को अपना प्यार दिया है। हे परमेश्वर, तूने मेरी आत्मा को कांटों में से निकाला है। हे परमेश्वर, तू मेरी आत्मा को निराशा और उदास और दुखवान न करेगा। हे परमेश्वर, जो आत्माएं मेरे साथ तेरी आराधना करती हैं, उनका तू कभी त्याग न करेगा। अगर हम में बुराई है, मैल है, दुर्गंध है, तो उसे तू निर्मल कर, पवित्र कर, सुगंधित कर। हम गिरे हुओं को उठा और ज्यादा नीचे मत गिरने दे। हे परमेश्वर, जैसे कोई कुत्ता अपने मालिक के द्वार पर पड़ा भौंकता रहता है, वैसे ही मैं तुम्हारी स्तुति के स्वरों को टिटयाता रहता हूँ। लोगों को वे शब्द अच्छे न लगते। रात के 2 बजे उनकी नींद हराम होती, पर तुम्हारे कुत्तों को इससे क्या लेना देना, उन्हें तो भौंकने से काम है। ज्योत निरंजन ओंकार रारंग सोहंग सतनाम, अंतहीन तुझे प्रणाम। देह देह में तू है जान, सर्व व्यापक सर्व समान। हे परमेश्वर, हमें तो तेरे आकाश की तरफ को मुंह करके भौंकते रहना है, क्योंकि इसे ही मैंने अपना पवित्र कर्तव्य माना है। और भी कितने कुत्ते पिल्ले, कुछ कटखने, कुछ भोले भाले भौंकने के उस धुंध में शामिल हो जाते। लोगों का चैन हराम होता। वे सोचते ये कब चुपें, कब चुपें, पर हम क्यों चुपते?
हमारा तो भौंकना ही हमारी आराधना थी। वो ही हमारी कुत्ता संस्कृति का विधान था कि हम रूखा सूखा टुकड़ा खा के कूड़ी पे सो के लोगों के डंडे खा के भी तुम्हारी स्तुति में पूंछ हिलाते, अपने बेसुरे रागों को ही पवित्र गीत मानकर तुम्हारी उपासना में भौंकते और उछलते रहते, प्रसन्नता की कबड्डियां भरते रहते। यही हमें सिखाया गया था, यही प्राचीन पुरुषों के द्वारा हमें बताया गया था। आधी रात उठ करें इबादत, उठ के भौंके कुत्ते तुझसे ऊंचे, मालिक का दर कभी न छोड़ें, खावें लख लख जूते तुझसे ऊंचे। रूखा सूखा टुकड़ा खाते कूड़ी पे जा सोते तुझसे ऊंचे। बुल्ले शाह उठ यार मना, नई बाजी ले गए कुत्ते तुझसे ऊंचे। हे मेरे परमेश्वर, अनिष्ट की छाया जब मेरे चारों तरफ मंडराती, दुख जब चील गिद्धों की तरह उड़कर मेरे मन के आकाश को ढक लेते और हड्डी मांस के टुकड़ों से मेरे मन के यज्ञ स्थल को और ब्रह्मशैया को अपवित्र और भ्रष्ट कर डालते, तुम अपने देवात्माओं को अपना दिव्य उजाला दे के मेरे आंगन में मेरे पास भेजते। दुर्गति में झुका हुआ मेरा सर और दुख से टूटती दर्द करती मेरी कमर कुछ सीधी होती। तुम्हारी प्रकाश मणि मेरे बेहद थके प्राणों में फिर से तुम्हारे दिव्य तेज और शक्ति धारा का संचार करती। मेरे हाथ तुम्हारे धन्यवाद में जुड़ जाते, मेरी आंखें तुम्हारे धन्यवाद में भीगती, मेरा मन तुम्हारे धन्यवाद में देव पूजित गंगा का शीतल निर्मल जल बन जाता। मेरे प्राण वायु देवता के कंधों पर बैठकर तुम्हारे अनंत में तुम्हारा धन्यवाद करने के लिए तुम्हारे देवगणों के साथ साथ उड़कर तुम्हारे अनंत तक जाते और फिर लौट आते। तू घट घट करता विश्राम, तू ही सकल विश्व का प्राण, धन धन तेरा सकल पसारा, धन तू सभी से अलग न्यारा। हे परमेश्वर, नागों की बमी पर भी तुम्हारी महिमा की हरित जंगली बेल फैलती और फूल लगते। हे परमेश्वर, धूप में खजूर के कांटों के बीच नन्ही चिड़ियां तुम्हारे गीत गाती और वे कांटे कोमल होकर उन चिड़ियों को सहलाते, उन्हें फिर से अपने घर आने का निमंत्रण देते। सर्प मेंढक को पकड़ने दौड़ता, पर जब भय और दहशत में भरे मेंढक के मुंह पर तुम्हारी पुकार को सुनता तो वो करुण हो जाता। धूप में तपते मेंढक पर वह फन से छाया करता, उसे ठंडी फूंक मारकर होश में लाता और उसे अपनी पीठ पर बैठाकर उसके घर तक छोड़कर आता। ये सब मैंने तुम्हारे नाम लेने की महिमा वालों को देखा। मेरा प्राण भी तो एक जंगली बेल था जो नागफनी और बमी पर फैला महकता था। मेरा मन भी तो एक चिड़िया था जो खजूर के कांटों के बीच गाता था। संसार रूपी जिसे काल रूपी सर्प जबड़ों में दाबे तुम्हारे चरणों के प्रकाश में धर गया। जहां देवता तुम्हारी प्रार्थना करते थे और प्यार भरी आंखों से अपनी उंगलियों से मुझे छू छू कर देखते थे। हे परमेश्वर, हे अंतर्यामी, जिन शब्दों से मैं तुम्हारी स्तुति करता वे ही शब्द मोर और कबूतर बनकर मेरे चारों तरफ आकर इकट्ठे हो जाते। तुम्हारी आराधना के मंत्र
पवित्र श्वेत पक्षी बनकर मेरे निकट अपने पंख फड़फड़ाते, वे आकाश में उड़कर तुम्हारे महल के गुंबदों पर उतरते, तुम्हारे प्रेम अमृत के हौज में नहाते, अमृत पीकर मेरे पास लौटते, अमृत भीगी अपनी चोंच को मेरे होठों से लगाते। उनके पंखों पर मैं तुम्हारे हाथों के स्पर्श को पाता, उनके पंखों पर सोने के हरफों में लिखी तुम्हारी स्तुति को पढ़ता। उन पक्षियों को मैं चूमता, आंखों से लगाता और फिर तुम्हारे अनंत अनंत अंतहीन आंगन में उड़ने के लिए उछाल देता। वे देवगणों के कंधों पर जाकर बैठते, देवताओं के मुकुट की चमक से उनके नेत्र चमकते। वे पक्षी लौटकर मुझे स्वर्ग के गीत सुनाते, उन गीतों को मैं याद कर लेता, देव आत्माओं का धन्यवाद करता और उन्हीं गीतों को नए शब्दों में, नई धुनों में, नए अंदाज में, हे परमेश्वर, इस पृथ्वी पर मैं तुम्हें सुनाने के लिए गाता फिरता, जिन्हें सुनकर कितने मनुष्य अपने आसुरी स्वभाव को छोड़कर देवता बन जाते और तुम्हारी आराधना में आ लगते। अरबों खरबों ब्रह्मा करें आरती, अरबों खरबों महेश्वर विष्णु करें आरती, अरबों खरबों सूरज चांद अलख पुरख की करें आरती। जो सच के नाम पर और धर्म के नाम पर दूसरों के हृदय को दुखाते हैं, हे प्रभु, तू उन्हें क्षमा कर, उनकी आत्मा को धो के पवित्र कर। हे परमेश्वर, क्षमा, तुम तो आंखड़े के फूलों में महकते हो। मैं सोचता था तुम्हारी महक स्वर्ग में केवल इंद्र के नंदन बन और अप्सराओं और फरिश्तों के सौंदर्य में ही दमकती है। हे परमेश्वर, क्षमा, उस नदी की लघुधार जिसके निकट मुरद घाट पर आसपास के पितर पूर्वजों का अग्निदाह हुआ और जो अब काले दुर्गंध युक्त पानी को लिए बहती है, उसमें भी उस वक्त मैंने सूर्य की पड़ती चमक में उस झमक झमकार को देखा जो आकाश गंगा के महानाद लहरों में उठती देखी थी। जब उस नदी के किनारे मैंने मृतकों के लिए प्रार्थना की तो मैं मन के नेत्रों से उन प्राचीन सरल आत्माओं को अपने संग प्रार्थना करते देखता था। क्षमा, हे अनंत ईश्वर, मैं समझता था कि तुम्हारी आराधना और तप स्वर्गीय कल्प वृक्षों के तले ही होता था, पर मैंने देखा कि कुछ भी न जानने वाले भोले भाले किसान भी दोपहर में कीकरों के तले लेटे, थकी कमर लिए एक दो दफा तेरा नाम लेके ऊँघते। उनके जीवन को दुख ही उनका तप था, उनके जीवन में उनके आंसू, उनकी करुणा, उनका कलेश ही उनका तप था। क्षमा, हे प्रभु, तू है तो सब में, पर मुझ मूर्ख को दिखता है किसी किसी में। मैं तुझे देवगणों, सिद्धों, स्वर्ग में देखता, पर कंजरों, बनचारी पशुओं, खूनी कुत्तों की तरफ देखकर भी अनदेखा कर देता। वहां भी तो तुम ही थे। क्षमा, हे देव, क्षमा। हे परमेश्वर, जंगल में फिरते बैल और भैंसों की घंटियों की रुनझुन में भी मुझे पुजारियों के द्वारा मंदिर में बजती घंटियों का ही संगीत सुनाई देता। गांव के असभ्य लड़कों के चेहरों के मिलान मैं तुम्हारे आकाश पर विचरते महासौंदर्यवान देवताओं और गंधर्वों से करता।
उनके बेहुदा नाम बम्बल, सूंडा, यमली को बदलकर मैं विष्णु, शिव आत्मा, यम, इंद्र आदि रख देता। मैं देवताओं की प्राण प्रतिष्ठा उन मनुष्यों में कर देता। वे मेरे लिए परम पुण्यवान, दिव्य, पूज्य और आदरणीय बन जाते। मैं मन ही मन उनमें ब्रह्मा की शिक्षा, सर्वव्यापी का ज्ञान और मृत्यु के रहस्य को जानता रहता। विष्णु बने बम्बल में बैकुंठ धीश ही मुझे दिखते। शिवात्मा मुझे शिवलोकाधिपति पशुपति ही नजर आते। यमली बना यम मेरे लिए साक्षात नरकपति यम ही बनकर आत्मा, मृत्यु और लोकालोक के रहस्यों को उजागर करता। वे आत्मा तेरी स्तुति करती। मैं उनकी आत्मा की दीवारों से आती तेरी ही स्तुति को सुनता और तेरे धन्यवाद में अपना सर झुकाए फिरता। कोट विष्णु करें प्रकाश, कोट तपेश्वर रहें उदास। तू ज्योतियों की ज्योत ब्रह्म, तू अपार पार ब्रह्म। हे परमेश्वर, हमें इतनी शक्ति दे कि हम हर सांस पर तेरा मंत्र जप सकें। हर सांस पर नहीं तो हर घंटे पर तेरी आराधना कर सकें। हर घंटे पर जो न कर सके तो 5 मुख्य आराधना तो कर ही सकें। हे परमेश्वर, तेरा नाम जपने वालों में मुझे तेरा ही दर्शन है। जो तेरा नाम नहीं जपते वे भी तेरे ही हैं। जानवर ढोरों के पीछे फिरते फिरते जो खुद ढोर और जानवर हो गए हैं, उनके दिलों में भी हे परमेश्वर कभी तेरा प्रकाश उतरे। जीवन मरण में मट्टी गारे की देह में फिरते फिरते जो मट्टी ही हो गए हैं, हे प्रभु वे भी तेरे प्रकाश से कभी प्रकाशित होवें। बीमारी, दुख और वेदना को सहते सहते जो टूट गए हैं, जिनके जीवन में दुखों के अंबार लगे हैं, उनके घरों में पड़ी हे परमेश्वर अनास्था, अविश्वास, नास्तिकता की दुर्गंध भरी कूड़ियों पर कभी तुम्हारे स्वर्ग के फूल भी खिलें, जिससे वे भी तुम्हारी महिमा को जान सकें। हे परमेश्वर, आशीष दो कि तुम्हारा नाम लेके जिस सूखे पेड़ पर हम जल छिड़कें वो हरा हो जावे। हे परमेश्वर, तेरी महिमा सूने और अंधियारे और लावारिस पड़े घरों में भी दीप जलावे, और जिन पेड़ों पर आज तक फल नहीं आए उन पर तू पुण्य के फल लगा। नास्तिकों और राक्षसों को पवित्र आत्मा और देवात्मा बना दे। हे प्रभु, मेरी आत्मा को स्वीकार कर। हे परमेश्वर, मेरे मन की करुणा को देख। हे परमेश्वर, मैं तो तुम्हारे संसार में इस तरह पिटारा खोलकर बैठ जाता जैसे मुझे सदा यहीं रहना है। शाम होने को आ जाती और मेरा काम फैला ही पड़ा रहता, वह सिमटने में ही नहीं आता। मृत्युदेव अपने वाहन पर खड़े मेरी प्रतीक्षा करते रहते और मैं अपने फटे चीथड़े ही सीता रहता। फिर मैं धूल में सना ज्यों का त्यों उनके साथ उनके वाहन पर बैठ जाता। मेरे साथ के यकायक कहते, तुम कहाँ चले? बिना कहे, बिना हमें बताए मैं कहता, अभी आता हूँ, धीरज रखो, मैं फिर आऊँगा। मैं तो तुमसे मिलता रहूँगा। आगे भी तो मुझे जाना है, वहाँ भी तो मेरा रास्ता देवता देख रहे हैं। मैं तुम्हें भी नहीं भूलूंगा। जब मैं उन्हें नहीं भूला तो तुम्हें ही क्यों भूल जाऊंगा? तुम मेरी आत्मा के दीप हो।
हे मेरे संग परमेश्वर की आराधना करने वालों, तुम सितारों की तरह मेरी आत्मा में चमकते हो और चमकते ही रहोगे। हे परमेश्वर के संग वालों, मेरी आत्मा से प्यार रखने वालों, तुम तो मेरी आरती के थाल में जलते दीवे हो। जिस थाल को घुमाकर मैं परमेश्वर का आरता करता हूँ, तुम तो मेरे होठों से निकले ईश्वर स्तुति के गीत हो, स्तुति के मंत्र हो। तुम्हें मैं कैसे भूल सकता हूँ? तू अलख अगम सनातन, अंतहीन तुझे प्रणाम। तू चांद सूरज में ज्योत, तू प्राणों का प्राण सोत। हे परमेश्वर, हमें शक्ति दे कि जो पाप की आत्माएं धर्म के मार्ग पर कांटे बखेरते हैं, उन पाप आत्माओं को भी हम तुम्हारी धर्म आत्माओं में परिवर्तित कर सकें। हे परमेश्वर, रथों पर चढ़े देवता यहाँ से वहाँ फिरते, उनके वैभव, उनके मुकुट चमकते। पिशाच प्रेतों के मुख पाप के कारण सियाह पड़े रहते। वे मनहूस सूखी घाटियों में उल्टे टंगे रहते। मनुष्य सुख दुख पाप पुण्य के बीच झूलते। उनका मन उन्हें पूरी तरह से तुम्हारी तरफ को न आने देता। पुण्य की धूप और पाप की सियाही उन्हें चितकबरा बना देती। वे मनुष्य ना तो देवता बन पाते और ना ही पशु बन पाते। वे ऐसे समझो जैसे बैल के सींगों पर किसी ने देव मुकुट बांध दिया। मन के पीछे चलकर मनुष्य ने क्या पाया? केवल दुख और पश्चाताप। और ज्ञानमती और सत्पुरुषों के मार्ग पर जो गए, हे परमेश्वर, उन्होंने तेरे हाथ से अमरता के प्याले को पिया। हे परमेश्वर, तूने मनुष्य को मट्टी का दीबला बनाया, अपने उजाले की लौ भी उसे दी। कोई दीबला धरा ही रहा, वह कभी ना जला। कोई तीज त्योहार पर जला, कोई शाम को जला। हे परमेश्वर, तू तो मेरी आत्मा को अपनी आराधना में जलने वाला अखंड दीप बना। जैसे सूर्य आकाश में अखंड जलता रहता है, ऐसे ही मैं भी तेरे लिए जलता रहूं। हे परमेश्वर, संसार के शोर शराबे में खड़ा खड़ा मैं बेहद परेशान होता रहता। मन ही मन तुम्हारा सुमरन करता। अंधा व्यक्ति जैसे लकड़ी की ठुक ठुक पर रास्ता पार करता है, ऐसे ही तेरे इस जगत में भवसागर के किनारे किनारे धुंध कोहरे में मेरे प्राण तेरे नाम की आहट के संग विचरते रहते। मैं सब प्रकार से दरिद्र और असहाय बस एक तेरी ही मेहर की तरफ आस लगाए रहता। पंछी दूर से उड़ते उड़ते मेरे पास आके उतरते, मेरे आसपास फुदकते, कुछ गीत गाते, चहचहाते और फिर एक दिन चुपचाप न जाने कहाँ बहुत दूर उड़ जाते। मैं सोने नीले आसमान में दूर तक दृष्टि पसार कर उन्हें देखता, उन्हें खोजता, पर वे मुझे कहीं भी नहीं दिखाई देते। उनकी स्मृतियाँ मेरे लिए दुख बनकर आती। पंछी आते और चले जाते, पर मैं तो तुम्हारे ध्यान में लीन अपनी आँखों में सुख दुख का पानी लिए बैठा रहता। संसार के शोर शराबे में बैठा तुम्हारा ही पवित्र मंत्र जपता रहता। अगम अपार निरंकार, तू अखिलेश ओंकार, बेपरवाह निर्विकार, पुरुष परम खसम करतार। हे परमेश्वर, मेरे माथे पर
अपनी आराधना लिख दे, मेरे भाग्य में अपनी स्तुति करना लिख दे। हे परमेश्वर, मैं दीवारों पर, रथों पर, अपने माथे पर, हाथों पर और वस्त्रों पर तुम्हारा नाम लिखे हुए घूमता। कुछ लोग तुम्हारे नाम का आदर करते, कुछ मुझे पागल जानकर डले मारते, कुछ तुम्हारे मंत्र ध्वनि से पाप मुक्त और शाप मुक्त हो जाते, तो कुछ मुझे ही श्रापते, कोसते रहते। पर मेरे होठों पर तो तुम्हारा गीत था, मेरी आंखों में तो कंजरियों जैसी बेशर्मी, ढीठता और संसार के प्रति उपेक्षित निर्लज्जता थी। कोई ताने मारे तो मारे, कोई बुरा कहे तो कहे, कुत्ते भौंकें तो भौंकते रहें, मैं तुम्हारी कंजरी जो ठहरी। इन कुत्तों से और रास्ता चलते, सड़क पर खड़े भौंकते लोगों से मैं डरने वाली नहीं थी, और मैं ना ही डरी। न मैंने उनकी परवाह की, न मैंने उन्हें घास डाली, न मैंने उनके बेहुदा सवालों के जवाब दिए, न मुझे देना था। मेरी आंखें तो बस तुम पर थीं, मेरे प्राणों में तो बस तुम ही तुम थे, मेरे जीवन में तो बस तुम ही तुम थे। मैं झाड़ू लगाने वालों में, चमड़े का काम करने वालों में, कपड़े धोने वालों में, कपड़े सिलने वालों में, लुहारों में और मेहतरों में, राजाओं के महलों में भी तुम्हारी स्तुति करता था। हे परमेश्वर, मेरे लिए वह तुम्हारी डगर थी, तुम्हारी ही गली थी। उनमें मुझे तो एक तुम्हारा ही दर्शन था। पार ब्रह्म में तेरी कंजरी, मुझे तेरे प्रेम का रोग। पार ब्रह्म में तेरी कंजरी, मुझे तेरे प्रेम का रोग। गली गली में फिरूं नाचती, मुझे बुरा बतावें लोग। हे परमेश्वर, तेरी राह में लोगों ने मुझे जाने क्या क्या कहा, पर मैंने किसी को पलट के जवाब न दिया। अगर भौंकता भौंकता कुत्ता आकर काट लेवे, तो पलट के क्या वो आदमी भी कुत्ते को काटेगा? वे संसारी मनुष्य मुझे घर घर जाकर नाचने वाली नटनी समझते थे। उनका समझना ठीक भी था, क्योंकि मैं तेरी आत्मा घर घर जाकर तेरे गीत गाती और नाचती थी, तेरी बातें सबको सुनाती थी। वे ये न जानते थे कि हे सुल्तान, हे अनंत, मैं आत्मा तेरी ही सखी हूँ। मैं तेरी ही इच्छा से, तेरे ही प्रेम के उजाले को लिए दीन दुखी लोगों के बीच उन्हें सांत्वना देती फिरती थी, उनके दुखों को अपने आंचल में चुगती फिरती थी। हे मेरे परमेश्वर, हे मेरे दीन दयाल, हे मेरे सुल्तान, तूने सब जगह मेरी लाज रखी। हे मेरे स्वामी, तू सब जगह मेरे संग संग रहा। हे मेरे अलख पुरख, मैं तेरा उजाला मन के ताख में लेके फिरती रहने वाली दुष्यंत की शकुंतला, राम की सीता, राजा नल की दुखियारी दमयंती थी। हे मेरे परम पुरख परमात्मा, मैं तेरी आत्मा थी, तू मेरा निर्गुण नारायण निरंकार था, और मैं तेरे प्रेम में बेसुध हवा के एक झोंके की तरह, समुद्र की लहर की तरह अंतहीन सृष्टि का एक क्षणिक सा श्रृंगार बनी तेरी आत्मा थी, जो तेरे प्रेम में बैरागन से यहाँ वहाँ फिरती थी। तू सकल जहान का खुद खुदाए, अनंत अपार अलख अथाए। आप रचे आप मिटावे, आप में साहिब आप समावे। हे परमेश्वर, तू मेरे भाग्य में अपनी आराधना का अमृत लिख दे।
वो अमृत बिखरे नहीं, वो अमृत मेरे हाथों से औंधे नहीं। हे परमेश्वर, जिन वृक्षों से मैं तुम्हारी पूजा के वास्ते फूल तोड़ता हूँ, फूलों की टहनी से सर्प लिपटते रहते, मुझे काटने को तैयार बैठे रहते। हे परमेश्वर, क्या अपनी पूजा आराधना के वास्ते तुम मुझे फूल न दोगे? फूलों के बिना भी आरती होती अवश्य है, पर मेरा मन तो बिना फूलों के अधूरा अधूरा सूना सूना है। हे प्रभु, इन सर्पों को हटा दो। जहरीले विचार वाले व्यक्ति ही ये सर्प हैं। फूल तोड़ने का तो मेरा रोज का काम है। भले ही कितनों की दृष्टि में फूल तोड़ना अपराध हो सकता है, पर मेरी दृष्टि भिन्न है। मेरी प्रार्थना पर, मेरी विनती पर हे प्रभु गौर करो। हे परमेश्वर, इन फूलों को मुझे प्रदान कर दो। ये फूल तुम्हारी आराधना करने वाली पवित्र आत्माएं हैं। हे प्रभु, मेरी आत्मा का श्रृंगार अपूर्ण न रहे। त्रिकुटी के पार सहस्त्र दल कमल से देवता तुम्हारी पूजा करते हैं। ओंकार, निरंकार, सोहंग, सतनाम के फूलों से देवता तुम्हारी अर्चना करते हैं। मन की ज्योति जलाए हे ज्योत निरंजन, हे अलख अगम, हे अनामी, तुम्हारे पुष्पों से मैं तुम्हारी ही अर्चना करता हूँ। हे प्रभु, ये फूल मेरे लिए अप्राप्त न होवें। इन फूलों में छिपे सर्प मुझे डस न लें। हे परमेश्वर, तेरी स्तुति करना ही मेरी आत्मा का विश्राम है। हे परमेश्वर, मेरे थकान से भरे जीवन में तेरे स्तुति के शब्द ही शाश्वत सत्य के फूल हैं। शरीर बदलते रहते हैं, तुम्हारी सुगंध लिए मेरी आत्मा कभी किसी शरीर में, कभी किसी शरीर में विचरती है। कभी किसी लोक में तो कभी किसी लोक में फिरती है। वह तुम्हारी खुशबू मनुष्यों को, देवताओं को, निर्जन वनों को और सुगंध से रहित फूलों को महकाती है। मृत्यु कैसी और अमृत कैसा केवल शरीर बदलते हैं। आत्मा इस घर से निकलकर दूसरे घर में जा बैठती है। 5 गीत यहाँ गाती है, 5 गीत वहाँ गाती है, तो 5 गीत गाने कहीं और चली जाती है। तुम्हारी आराधना के साज पर सकल सृष्टि मुग्ध होती है। तुम्हारे मंत्र की झनकार पर सितारे, सूर्य, चंद्रमा थिरकते हैं। तुम्हारे ध्यान में मेरे प्राण सराबोर हुए जगत में आते हैं और चले जाते हैं। तुम्हारी स्तुति में ही मेरे जन्म, स्तुति में ही मरण और स्तुति में ही मेरा निवास होता है। तुम्हारी स्तुति ही मेरा शरीर, स्तुति में ही मेरे वस्त्र और स्तुति ही विश्राम शैया होती है। देव संत निरंजन गावे, तुझसे उपजे तुझ में समावे। घट की खिड़की खोल प्यारे, तभी करूं नैनन दीदारे। हे परमेश्वर, हम एक तुझे, केवल तुझको ही मानते हैं। तेरे सिवा हम किसी और की पूजा नहीं करते और गुरु के अलावा किसी अन्य को पूर्ण पुरुष नहीं मानते। हे परमेश्वर, तुम्हारी माया का कहीं भी अंत नहीं। इसके विस्तार का प्रारंभ मेरी आत्मा से होता है। मुस्कान और आंसू का प्रारंभ तुम मेरी आत्मा की उत्पत्ति के समय करते हो। समुद्र और सच्चे मोती, जीवन और मरण
स्वर्ग और नरक एक की नींव तुम तभी रखते जब मुझ एक बूंद प्रकाश ज्योति को पहले रच देते, फिर हजारों लाखों खोल तैयार करते, 84 लाख भट्टियों में से मेरी आत्मा को गुजारते, और जब थक जाते तो अपने पास ही किसी अबोध बालक की तरह मुझे थपथपा कर सुला लेते, और फिर खुद भी नेत्र बंद करके सो जाते। अपनी माया की चादर से तुम स्वयं को ढक लेते, तुम्हारी माया का कोई पार न पाता, न देवता न ऋषि न मुनि न मनुष्य, क्योंकि इस माया का, इस जगत का प्रारंभ और अंत तुम मेरी आत्मा से, मेरी आत्मा की प्रकाश ज्योति से करते। हे परमेश्वर, जो केवल तेरे नाम को जपता है और कुछ भी नहीं जानता, वह अवश्य ही तुझको पा लेता है। हे प्रभु, जो अपनी आत्मा को तुझे अर्पित कर देता है, तू स्वयं उसे छोटे बच्चे की तरह गोद में उठाकर प्यार करता है, अपने सीने से लगा लेता है। हे परमेश्वर, मेरी आत्मा तेरे सामने तेरी आराधना में ऐसी बैठी रहे जैसे 63 के अंक में 6 के सामने 3 इकाई बैठी रहती है। हे परमेश्वर, मेरी आत्मा कभी तुझसे विमुख होके 36 के अंक की तरह न बैठे कि एक का मुंह इधर और दूसरे का मुंह उधर हो जावे। हे परमेश्वर, मेरी भक्ति, मेरी आस्था, मेरी आत्मा का प्रेम सदा तुझ में बना रहे। हे परमेश्वर, हम तुझ में ऐसे बने रहें जैसे समुद्र में लहर विचरती है। तू हम में और हम तुझसे कभी अलग न होवें। हम तुझसे ऐसे लिपटे रहें जैसे दीवार से लेवा यानी प्लास्टर लिपटा रहता है। हे परमेश्वर, जब मैं तुम्हारे मंत्र को जपता हूँ तो लगता है आकाश में कमल के फूलों पर पैर धरकर मैं चल रहा हूँ, और देवगण दीवे लिए झिलमिल प्रकाश करते हुए मेरे साथ साथ चल रहे हैं। कितनी ही देवात्माएं मेरी प्रतीक्षा करती हैं। पृथ्वी पर वापस आकर कितनों को ही हे प्रभु मैं तुम्हारे दिव्य गीत सुना के गाता हूँ। सियाह रात्रि में पेड़ भी अंधकार में डूब जाते हैं, किंतु तुम्हारी स्तुति सुनकर उन पे टिमाटिम जुगनों पटबीजने चमकते हैं। आत्म नीर में निरखूं पिया, दम दम जहां जले है दिया, दीवे की जोत में टकटकी बांधी, अलख पुरख का दर्शन ताकि। हे परमेश्वर, मनुष्य की आत्मा को गिरावट की राह से बचा, उन्हें पशु बनने से बचा। तू उन्हें अपना अमृत प्रदान कर, तू उन्हें अपना प्रकाश दे। हे परमेश्वर, ये मेरा मन कैसा है, जैसे कोई फरिश्ते का बच्चा जो कभी हंसता है, कभी उदास हो जाता है, कभी फूलों की झील के किनारे खेलता है, तो कभी धुंधले सितारों को देखता देखता उदास होकर रोने लगता है। कभी कभी आकाश में गूंजते ब्रह्मनाद को सुनने ब्रह्मा के लोक तक उड़ा चला जाता है, तो कभी मृत्यु लोक में, तो कभी स्वर्ग और नरक की सीमा पर स्थित मुनियों के फलों के बाग में जाकर फल खाता और कुतरता रहता है। कभी ऋषियों की ममता भरी आंखें इसे दुलारती हैं, तो कभी घोर गर्जन करती समुद्र की पटारें और लहरें उसे पुकारती और बुलाती रहती हैं। ये मेरा मन तेरा ही उपवन है, जिसमें हे परमेश्वर कभी बसंत, कभी पतझड़,
कभी बर्फीली हवाएं तो कभी गर्म हवाएं, कभी तूफानों के थपेड़े तो कभी शरद काल की चांदनी रातें आती हैं और चली जाती हैं। संसार सागर के किनारे पर बैठा बस मैं तो एकटक तुम्हारी ही तरफ निहारता रहता हूँ, तुम्हें ही देखता रहता हूँ। हे परमेश्वर, आकाश में देवता तुम्हारी आराधना में खड़े रहते और फरिश्तों के बच्चे अपने सफेद नन्हे पंखों से उन्हें हवा करते हुए घूमते। इधर धरती पर तप में स्थित मेरा शरीर निढाल होकर गिर पड़ता, हाथ पैर शिथिल हो जाते। मेरे प्राण देवताओं की उस सभा में जाते, तुम्हारी आराधना में शामिल होते। फरिश्तों के नन्हे बालकों को दुलार करके और उनके मुख चूम के उन्हें स्वर्ग के कुछ फूल कुछ प्रसाद दे के वापस मैं धरती पर लौट आता। मट्टी के अंधेरे मेरे घर में, इस देह में फिर से तुम्हारा दीप जलाने में आता। मैं फिर से तुम्हारी स्तुति और आराधना में स्वयं को अर्पित और निमग्न कर देता। हे परमेश्वर, तेरा धन्यवाद। हे परमेश्वर, तेरे संसार का धन्यवाद। जो मेरे कांटे चुभाते हैं उनका धन्यवाद, जो मुझे फूल थमाते हैं उनका धन्यवाद। हे परमेश्वर, मुझे ऐसी शक्ति दे कि सिवा तेरे मैं अपना दुख किसी से न कहूँ, मैं किसी के सामने किसी प्रकार का खेद युक्त वचन न कहूँ कि मेरे खेद को देखकर वो भी परेशान हो। हे प्रभु, मेरा मुख उदास न रहे कि दूसरे भी जो मेरे मुख को देखें वे भी कहीं उदास न हो जावें। हे प्रभु, मेरे मुख से कटु वचन न निकलें जो कि उसे सुनने वाला भी दुख में डूब जावे। हे प्रभु, तू मुझे ऐसी सामर्थ्य दे कि मेरे मुख से सदा ही तेरी बातें, तेरी स्तुति, तेरा गुणगान, तेरी ही महिमा के शब्द निकलें, जिन्हें सुनकर अशांत मन वाले भी शांत हो जावें, सारा जगत जिससे शांति को पावे। मस्तक की लहरों में खड़ा, उजाले में ज्योत चित्र सा जड़ा, प्रीतम मेरा परम अवधूता, अपने में लय किया सबूता। एक तू सच्चा, तेरा नाम सच्चा। छठा अध्याय समाप्त हुआ।